तो आज हम बनाएंगे बिहार के चंपारण साइड की एक फेमस डिश चिकन टास। इसे बनाने के लिए सबसे पहले चिकन के छोटे छोटे पीसेस करके उसे वॉश कर लेंगे। फिर उसमें डालेंगे बेसिक मसाले जैसे हल्दी, धनिया, नमक, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर और सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें हमें कुटी हुई लहसुन और हरी मिर्च डालनी है, इसी से अच्छा टेस्ट आता है। फिर इसमें थोड़ा नमक और हल्का सा कुकिंग ऑयल या मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमें इसे कम से कम आधा घंटे तक रेस्ट के लिए छोड़ना है। 1 घंटे भी छोड़ सकते हो, ज़्यादा बेटर रिजल्ट रहेगा। देखा जाए तो इसे तवी पे बनाया जाता है, पर आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हो। कढ़ाई में सरसों तेल गरम करके इसे फ्राई करने को डाल दो। इसे कुछ देर ढक के फ्राई करो। ध्यान रखना है चिकन के पीसेस एकदम छोटे छोटे होने चाहिए और इसे ढक के ही पकाना है ताकि ये 10 से 15 मिनट में बन जाए। थोड़ी देर फ्राई होने के बाद इसमें एक प्याज डालें, उसके बाद एक साबुत टमाटर डालें और इसे फ्राई करें और 10 से 15 मिनट। अब ऑलमोस्ट 15 से 20 मिनट हो गए हैं ढक के फ्राई करते हुए इसे। तो अब ये हमारा चिकन तास बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। इस पे धनिया की गार्निशिंग करें और ये रेडी है खाने के लिए। तो 15 से 20 मिनट में आपका चिकन तास बन के तैयार है। देखिए ये कितना टेस्टी लग रहा है, ये वाकई काफ़ी टेस्टी होता है। आप इसे रोटी, चावल, मूढ़ी किसी की चीज़ों के साथ भी खा सकते हैं और ये बहुत टेस्टी लगता है। आपको इसे ज़रूर ट्राई करना चाहिए। थैंक यू।